हाय नमस्कार आदाब सत श्री अकाल वनक्कम प्रेज द लॉर्ड। मैं हूं आपका दोस्त और मेरा नाम है घंटा। जो नीचे दिख रहा है वो दबा दो क्योंकि मेरे नाम से ज़्यादा वही आपको काम आने वाला है। नमस्कार दोस्तों, आज मैं लाया हूं आपके लिए एक नया अनबॉक्सिंग वीडियो। अब आपको टाइटल से मालूम तो पड़ ही गया होगा कि इस बॉक्स के अंदर क्या है, तो चलिए मैं आपको अब खोल के दिखा देता हूँ। इस बॉक्स के अंदर है केल्विन बॉयज SR प्योर लेदर ब्लैक आर्मी शूज फॉर स्पोर्ट्स एंड स्कूल यूजर्स। ओके, तो आप देख सकते हैं ये इसका फिनिशिंग है। और बैक हैंड अब मैं आपको इसका डिटेल में इसके बारे में बताने वाला हूँ। ये बेसिकली जो है ये जूता गेल्विन नाम का ब्रांड है और उस डिस्क्रिप्शन में दिया गया था कि इसकी जो अपर सोल है, मतलब ये अपर जो लेयरिंग है ये प्योर लेदर की है। तो मैं आपको दिखा दूँ, देखिए ये मटेरियल कुछ लग तो रहा है कि ये लेदर से बनी है। अब इसका आगे का फिनिशिंग देख सकते हैं। आगे का फिनिशिंग कुछ इस तरह से है और साइड से कुछ इस तरह का फिनिशिंग है। वैसे देखने में तो बहुत मजबूत लग रहा है ये। एंड अंदर का जो है, अंदर का फिनिशिंग ऐसा है। अंदर का फिनिशिंग कुछ ऐसा है। जूता कुछ इस तरह लग रहा है। इसका सोल मैं आपको बता देता हूँ। ये सोल जो है इसका किस तरह का सोल है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रिमूवेबल सोल नहीं है। सोल आप निकाल नहीं सकते, सोल को आप धो नहीं सकते। जैसे मैं पिछले वीडियो में पिछले जूते के साथ मैंने पिछले जूते में आपको बताया था कि सोल निकाल कर आप धो सकते हैं। इसमें वैसा कुछ नहीं है। वैसे देखने में तो बहुत मजबूत लग रहा है ये। स्टिचिंग काफ़ी अच्छा है, स्टिचिंग पेस्टिंग काफ़ी अच्छा है एंड इसका सोल भी बहुत हार्ड है। एंड आगे से अगर आप झुकते हैं ऐसे तो भी इस जूते को ज़्यादा कुछ होगा नहीं। इसके डिस्क्रिप्शन में दिया गया था कि आप इससे क्रिकेट खेल सकते हैं, बैडमिंटन खेल सकते हैं, आप इसको रनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, आप इसको सिर्फ वाटरप्रूफ नहीं है, बाकी हर चीज़ में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा ये।
आप देख लीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो मंगा लीजिएगा। लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।